नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का द लर्निंग कैपिटल के डेली करंट अफेयर्सों में, जिसमें हम रूबरू होते हैं देश और दुनिया की तमाम वो खबरें जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद महत्वपूर्ण हैं। तो आज का अंक शुरू करते हैं दोस्तों। आज का पहला क्वेश्चन है, विश्व तपेदिक दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड ट्यूबरकुलोसिस डे कब मनाया जाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, 21 मार्च, 22 मार्च, 23 मार्च और 24 मार्च। हमें पता दोस्तों 21 मार्च को मनाया जाता है विश्व वन दिवस, वर्ल्ड फॉरेस्ट डे। 22 मार्च को मनाया जाता है वर्ल्ड वाटर डे, जल दिवस। 23 मार्च को मनाया जाता है विश्व मौसम विज्ञान दिवस, जो कि ऑलरेडी हम पिछले अंक में डिस्कस कर चुके हैं। और प्रत्येक वर्ष 24 मार्च को मनाया जाता है विश्व टीबी दिवस, विश्व तपेदिक दिवस। दोस्तों, यह दिवस टीबी के बारे में सामाजिक जागरूकता बढ़ाने तथा वैश्विक महामारी को समाप्त करने के प्रयासों को बढ़ाने के लिए प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। इस दिन 1882 में 1882 में वैज्ञानिक रॉबर्ट कोच द्वारा टीबी के बैक्टीरिया माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस की खोज की थी और उन्होंने घोषणा की थी। तो उस दिन को याद करने के लिए, मेमोरेबल बनाने के लिए 24 मार्च को विश्व तपेदिक दिवस मनाया जाता है। इस वर्ष भी यह मनाया गया और इस वर्ष की जो थीम थी, इसकी विषय वस्तु थी, वो थी इट्स टाइम। यह समय है, ये इस वर्ष की थीम रखी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयुष्मान योजना को हाल ही में किस राज्य ने लागू करने की घोषणा की है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, दिल्ली, पंजाब, राजस्थान और छत्तीसगढ़। हाल ही में दिल्ली सरकार ने वित्त वर्ष 2020-21 में दिल्ली में आयुष्मान योजना, विश्व की सबसे बड़ी स्वास्थ्य योजना, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, यह प्रधानमंत्री जी की बहुत ही एम्बिशियस प्रोजेक्ट था, जिसे दुनिया की सबसे बड़ी स्वास्थ्य योजना कहा गया। शुरुआत हुई थी वर्ष 2018 में। इसको दिल्ली सरकार ने घोषणा की। पहले जब ये लागू हुई थी तो दिल्ली सरकार ने लागू ना करने का फैसला किया था और अभी इसे दिल्ली में लागू करने की घोषणा की गई है। इस योजना से प्रत्येक परिवार को प्रतिवर्ष 5 लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा का लाभ मिलेगा। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना यानी आयुष्मान भारत योजना। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हुआ ऑप्शन ए, दिल्ली। दिल्ली में हाल ही में विधानसभा 70 सदस्यीय विधानसभा में चुनाव हुए, जिसमें आम आदमी पार्टी के अरविंद केजरीवाल ने 62 सीटें जीती और लगातार तीसरी बार दिल्ली के मुख्यमंत्री बने। कौन? अरविंद केजरीवाल। यहाँ पे लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, उपराज्यपाल हैं अनिल बैजल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राज्य सरकार द्वारा आईपीसी की कौन सी धारा लागू की गई है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, आईपीसी 184, आईपीसी 186, आईपीसी 188 और आईपीसी 190। हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा देश में 21 दिनों का पूर्ण रूपेण लॉकडाउन किया गया और ये जो घोषणा की गई है, यह महामारी अधिनियम 1897, ये ब्रिटिश साम्राज्य में एक नियम था। ब्रिटिश साम्राज्य में महामारी रोग अधिनियम 1897। आईपीसी की धारा 188 188 इंडियन पीनल कोड 1860 जो है, उसकी धारा 188 के अंतर्गत ये कहा गया है कि कोई भी व्यक्ति यदि लोक सेवक द्वारा दिए गए आदेश की अवहेलना करता है तो वह दंडनीय अपराध होगा और उसके लिए 1 माह की कैद हो सकती है। और कौन सी धारा के लागू की गई है? आईपीसी 188। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, BS6 भारत स्टेज 6 ईंधन की आपूर्ति करने वाली भारत की पहली कंपनी है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, IOCL, HPCL, BPCL और ONGC। ऑप्शन पे जो चार ऑप्शन दिए गए हैं, चारों भारत की महारत्न कंपनी है और ऑयल कंपनी से, तेल कंपनी से। हाल ही में IOCL इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के द्वारा अपने सभी 28,000 पेट्रोल पंपों के साथ अल्ट्रा लो सल्फर ईंधन का वितरण करने के साथ दुनिया की सबसे साफ पेट्रोल और डीजल की आपूर्ति करने वाली पहली कंपनी बन गई है
IOCL, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड। चारों महारत्न कंपनी है, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, ऑयल एंड नेचुरल गैस कॉरपोरेशन। तो BS4 ईंधन जो सबसे स्वच्छ ईंधन आपूर्ति करेगी IOCL। IOCL का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में और वर्तमान में इसके चेयरमैन हैं संजीव पुरी। और ये भारत में अभी BS6 स्टेज, भारत स्टेज, ये एक स्टैंडर्ड है, मानक है। जैसे यूरोप देशों में चलता है यूरो स्टैंडर्ड, और भारत में BS, भारत स्टेज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उगादी उत्सव का आयोजन किस राज्य में किया गया है? 4 ऑप्शन दिए गए हैं तमिलनाडु, कर्नाटक, मणिपुर और आंध्र प्रदेश। दोस्तों, देश के विभिन्न हिस्सों में जहाँ पे भी रहते हैं तेलुगु भाषी लोग जो होते हैं वो हिंदू कैलेंडर में जो न्यू ईयर होता है उसको उगादी उत्सव के रूप में मनाते हैं। कौन से लोग? तेलुगु भाषी लोग। और ये कहाँ पे रहते हैं ज़्यादातर? आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। यानी ये उत्सव मनाया गया आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। आंध्र प्रदेश की राजधानी जानते हैं दोस्तों? अमरावती। 3 राजधानी इन्होंने घोषित की यहाँ के CM ने, अमरावती, कुर्नूल और विशाखापट्टनम। इसके अलावा भारत का एकमात्र राज्य जहाँ पे 5 उप मुख्यमंत्री बनाए गए हैं, तेलंगाना में। यहाँ के CM है जगन मोहन रेड्डी। आंध्र प्रदेश में यहाँ के CM है जगन मोहन रेड्डी। गवर्नर है B हरिचंदन। जबकि तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद, CM है K चंद्रशेखर राव और यहाँ की राज्यपाल हैं T सुंदरराजन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ ने 2020 ओलंपिक को स्थगित करने की घोषणा की है। स्थगित कर दिया गया है। 2020 ओलंपिक का आयोजन कहाँ पे होना था? 4 ऑप्शन दिए गए हैं, टोक्यो, लंदन, बीजिंग और रोम। 31वें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक का आयोजन प्रस्तावित था जापान की राजधानी टोक्यो में। कोविड-19 कोरोना वायरस डिसीज 2019 के प्रकोप के मद्देनजर अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ ने फैसला लिया है कि वर्ष 2020 में इन खेलों का स्थगित कर दिया जाए और इन्हें अभी हाल ही में स्थगित कर दिया गया। आपको बता दें दोस्तों कि 30वें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक का आयोजन किया गया था 2016 में ब्राज़ील की राजधानी रियो डी जेनेरियो में, 2012 में लंदन में और 2008 में बीजिंग में हुआ था। आपको बता दें दोस्तों कि सबसे ज़्यादा ओलंपिक खेलों का आयोजन लंदन में किया गया। 3 बार यहाँ पे आयोजन अब तक आयोजित हो चुके हैं। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ पे नज़र डालते हैं दोस्तों। ये ओलंपिक खेलों की सर्वोच्च गवर्निंग बॉडी है IOC। इसकी स्थापना हुई थी 1894 में और हेडक्वार्टर इसका लुसाने, स्विट्जरलैंड। वर्तमान में जिसके प्रेसिडेंट है वो हैं थॉमस बाक। एक महत्वपूर्ण तथ्य दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ की सदस्य निर्वाचित हुई हैं भारत से नीता अंबानी और यह इसकी सदस्य बनने वाली पहली भारतीय महिला है नीता अंबानी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने देश को कितने दिन पूर्ण लॉकडाउन की घोषणा की है? 4 ऑप्शन दिए गए हैं, 7 दिन, 14 दिन, 21 दिन और 28 दिन। 24 मार्च को देश के प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा देश के नाम अपने संबोधन में कोविड-19 के संभावित खतरे एवं उपायों के बारे में बताया गया तथा इससे बचने का उन्होंने एक ही मात्र तरीका बताया और कहा कि देश के नागरिकों को इससे लोगों से अपने आप को अलग कर लेना चाहिए, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करनी चाहिए। इसके लिए उन्होंने 21 दिनों को पूर्णतः लॉकडाउन की घोषणा की। इसमें सभी रेल, सड़क, वायु सेवाएं निलंबित रहेंगी। चिकित्सा, किराना जैसी आवश्यक वस्तुओं को लॉकडाउन से मुक्त रखा गया है। यानी इस प्रश्न का सही उत्तर हुआ ऑप्शन सी, 21 दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला कोविड-19 समर्पित अस्पताल स्थापित किया गया है। 4 ऑप्शन दिए गए हैं, दिल्ली, मुंबई, अहमदाबाद और कोलकाता। रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने घातक कोरोना वायरस से निपटने के लिए भारत के पहले कोविड-19 समर्पित डेडिकेटेड हॉस्पिटल की घोषणा की है। रिलायंस
फाउंडेशन के द्वारा, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के फाउंडेशन के द्वारा, और ये पूरी तरह से रिलायंस फाउंडेशन द्वारा वित्त पोषित होगा। रिलायंस फाउंडेशन के चेयरमैन हैं मुकेश अंबानी। मुकेश अंबानी भारत के सबसे अमीर व्यक्ति, और ये कहाँ पे स्थापित किया जाएगा? ये किया जाएगा मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में M.R. विश्वनाथन का निधन हो गया, उनका संबंध किस क्षेत्र से है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, पर्यावरण, सिनेमा, इतिहासकार और राजनेता। तो रंगमंच के अभिनेता एवं जाने माने फिल्म कलाकार M.R. विश्वनाथन का निधन हो गया, यानी उनका संबंध हुआ ऑप्शन बी सिनेमा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टसर गन शुरू करने वाला देश का पहला राज्य है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात और कर्नाटक। गुजरात पुलिस के द्वारा हाल ही में सार्वजनिक सुविधा और बचाव सुनिश्चित करने के लिए आधुनिकीकरण अभियान में घातक बंदूकों के विकल्प के रूप में टसर गन की शुरुआत की है, और ऐसा करने वाला गुजरात देश का पहला राज्य है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर हुआ ऑप्शन सी गुजरात। गुजरात पर नजर डालते हैं दोस्तों। गुजरात की राजधानी है गांधीनगर। गांधीनगर। यहाँ के सीएम हैं विजय रूपाणी, श्री विजय रूपाणी। गवर्नर हैं श्री आचार्य देवव्रत। आचार्य देवव्रत। दोस्तों आपको बता दें कि गुजरात में रानी की वाव, चांपानेर, पावागढ़ जैसे प्रसिद्ध यूनेस्को साइट्स हैं। यूनेस्को में शामिल विश्व विरासत स्थल हैं रानी की वाव और चांपानेर, पावागढ़। यहाँ पे गिर नेशनल पार्क, ब्लैक बक नेशनल पार्क प्रसिद्ध नेशनल पार्क है, तथा रन ऑफ कच्छ बायोस्फीयर रिजर्व है गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे एबल पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, हेलेन फोरेस्टबर्ग, ग्रेगरी मार्गुलिस, ए तथा बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। दोस्तों आपको बता दें कि गणित के क्षेत्र का नोबल कहा जाने वाला एबल पुरस्कार की हाल ही में घोषणा की गई है। यह देश के महान गणितज्ञ को दिया जाएगा, यानी गणित के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वाले वैज्ञानिक को दिया जाता है एबल पुरस्कार प्राइज। और इस वर्ष इस पुरस्कार की दिया गया है हेलेन फोरेस्टबर्ग तथा ग्रेगरी मार्गुलस दोनों को। हेलेन फोरेस्ट ये अमेरिकी हैं और ये रूस के हैं, रशियन हैं, यानी इन दोनों को वर्ष 2020 का एबल प्राइज दिया गया है, गणित के क्षेत्र का नोबल। एबल पुरस्कार पर नजर डालते हैं दोस्तों। यह पुरस्कार की शुरुआत हुई पहली बार वर्ष 2003 में, और ये नॉर्वे गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाता है। नॉर्वे के महान गणितज्ञ नील हेनरिक एबल के नाम पर इसकी स्थापना की गई है। इसके लिए 7.5 नॉर्वेजियन क्रोनर राशि दी जाती है। नॉर्वेजियन क्रोनर की राशि प्रदान की जाती है इसके लिए। वर्ष 2007 में SR श्रीनिवास वर्धन, जो कि भारतीय मूल के थे, इन्हें पहली बार एबल पुरस्कार से नवाजा गया, जबकि वर्ष 2019 का यह पुरस्कार दिया गया था कैरन ओलेनबेक, जो कि अमेरिकी गणितज्ञ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और किस देश ने संयुक्त गश्ती दल का संचालन किया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, ब्रिटेन, फ्रांस, अमेरिका और रूस। भारतीय नौसेना और फ्रांस नौसेना ने पहली बार संयुक्त गश्ती दल का संचालन किया। कहां पे हुआ है ये? रीयूनियन आइलैंड। यह हिंद महासागर में स्थित फ्रांसीसी क्षेत्र है, और इस क्षेत्र में भारतीय नौसेना और फ्रांस की नौसेना ने संयुक्त गश्ती दल का आयोजन किया है। भारतीय नौसेना के जो चीफ हैं एडमिरल करमवीर सिंह। फ्रांस की राजधानी दोस्तों पेरिस, और यहाँ के प्रेसिडेंट हैं इमैनुअल मैक्रोन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ प्रत्यर्पण संधि पर हस्ताक्षर किए हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं, जर्मनी, पुर्तगाल, स्पेन और बेल्जियम। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत और बेल्जियम के बीच प्रत्यर्पण संधि पर हस्ताक्षर किए हैं। यह संधि दोनों देशों को एक दूसरे के व्यक्तियों को प्रत्यर्पित करने में सक्षम करेगा,
जो एक प्रत्यर्पण अपराधी के रूप में दोषी है, ऐसे व्यक्तियों को प्रत्यर्पित किया जाएगा इस संधि के द्वारा। यानी इस प्रश्न का सही उत्तर हुआ ऑप्शन डी, बेल्जियम। और भारत में जो प्रत्यर्पण अधिनियम है वो प्रत्यर्पण अधिनियम 1962 में बनाया गया था और इसी के तहत ये संधि की गई है। प्रत्यर्पण अधिनियम 1962, एक्स्ट्राडिशन एक्ट 1962। बेल्जियम की राजधानी है दोस्त ब्रुसेल्स। ब्रुसेल्स बेल्जियम की राजधानी है और यहाँ पे नाटो का हेडक्वार्टर है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। और यहाँ के प्रधानमंत्री हैं सोफिया विलियम। सोफिया विलियम यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के नेतृत्व वाली CDRI पहल में सह अध्यक्ष के रूप में किस राष्ट्र ने पुष्टि की है? तो सबसे पहले जानते हैं CDRI क्या है। कोलिशन फॉर डिजास्टर रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर। इसकी पहल शुरू की थी भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा वर्ष 2018 में। कोलिशन फॉर डिजास्टर रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर भारत के अगुवाई वाले वैश्विक CDRI पर, जिसकी स्थापना हुई थी वर्ष 2017 में PM मोदी जी के द्वारा की गई थी। यह एक सर्वोच्च नीति निर्माण निकाय है। जब कभी विश्व में प्राकृतिक आपदाएं आती हैं तो उसके लिए आपदा प्रतिरोधी बुनियादी ढांचा के निर्माण पर ध्यान देने के लिए इसका प्रस्ताव दिया था PM मोदी जी ने। और हाल ही में ब्रिटेन ने इसमें सह अध्यक्ष के रूप में पुष्टि की है। ब्रिटेन राष्ट्र, ब्रिटेन की राजधानी लंदन। और यहाँ पे हाल ही में बोरिस जॉनसन प्रधानमंत्री चुने गए हैं कंजर्वेटिव पार्टी के। और ब्रिटेन चर्चा में क्यों रहा दोस्तों? ब्रेग्जिट, ब्रिटेन का यूरोपियन यूनियन से अलग हो जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फिल्म एवं टेलीविजन के श्रमिकों की सहायता के लिए 100 मिलियन के कोष का गठन किया गया है। 4 ऑप्शन दिए गए हैं, अमेजन, नेटफ्लिक्स, गूगल और हॉटस्टार। कोविड-19 से प्रभावित श्रमिकों की मदद के लिए नेटफ्लिक्स ने $100 मिलियन फंड रिलीज किया है। किसने? नेटफ्लिक्स ने। नेटफ्लिक्स अमेरिकी बेस्ड मीडिया सर्विस प्रोवाइडर कंपनी है। इसका हेडक्वार्टर दोस्तों कैलिफोर्निया में। और इसके जो वर्तमान में CEO हैं वो है रीड हेस्टिंग्स। अमेरिकी ई-कॉमर्स कंपनी है अमेजन, इसके CEO हैं और फाउंडर हैं जेफ बेजोस। गूगल इंटरनेट प्रोवाइडर कंपनी है अमेरिकी, हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया में और वर्तमान में इसके CEO हैं सुंदर पिचई। हॉटस्टार इंडिया स्ट्रीमिंग सर्विस प्रोवाइडर कंपनी है इंडिया की हॉटस्टार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के द्वारा एंटी क्राइसिस फंड बनाने की घोषणा की गई? 4 ऑप्शन दिए गए हैं, अमेरिका, चीन, रूस और इटली। रूस ने अपनी अर्थव्यवस्था को बचाने के लिए, कोविड-19 से बचाने के लिए 4 बिलियन का एंटी क्राइसिस फंड लॉन्च किया गया है। दोस्तों आपको ज्ञात होगा कि रूस मुख्य रूप से कच्चे तेल का प्रमुख निर्यातक देश है। कोविड-19 के चलते तेल निर्यात में भारी गिरावट देखने को आई है रूस में, जिससे रूस की मुद्रा रूबल डॉलर के मुकाबले पिछले 4 साल में सबसे निचले स्तर पर पहुंच गया है। इसके कारण रूस ने 4 बिलियन का एंटी क्राइसिस फंड बनाने की घोषणा की है। यानी इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन सी। रूस की राजधानी दोस्तों मॉस्को और यहाँ के प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर पुतिन। दोस्तों डेली करंट अफेयर के PDF नीचे लिंक पे आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। आज का अंक आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स पर जाकर अपने अमूल्य सुझाव अवश्य दें। यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को शीघ्र ही सब्सक्राइब कर लें। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें, जिससे हम अधिक से अधिक लोगों तक पहुँच सकें तथा आने वाले समस्त वीडियो से अपडेट होने के लिए बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद।